हेलो दोस्तों, मैं अरविंद आप लोगों का स्वागत करता हूं अपने चैनल ट्रिकी दुनिया अरविंद में। दोस्तों आज की इस वीडियो में करने जा रहा हूं अनबॉक्सिंग फिलिप्स BT40 के स्पीकर्स की, और यहां पर इसका करूंगा एक शॉर्ट रिव्यू। साथ ही साथ मेन चीज़ जो होती है इसकी वो होती है स्पीकर के साउंड आउटपुट की टेस्टिंग। ये भी यहां पर मैं करने वाला हूं आप लोगों को। उम्मीद करता हूं दोस्तों ये वीडियो आप लोगों को पसंद आएगी। और दोस्तों आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है, अगर आप लोगों ने अभी भी चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा, बेल आइकन जरूर प्रेस कीजिएगा। तो दोस्तों देख सकते हैं ये है फिलिप्स के ब्लूटूथ स्पीकर, और ये है पोर्टेबल। यहाँ पर लिखा हुआ है स्पीकर्स। यहाँ पर कॉन्फ़िगरेशन दी गई हुई है, 4 घंटे की बैटरी दी गई हुई है, बैटरी बैकअप, ऑडियो इन यानी ऑक्स केबल की सपोर्ट, और साथ में TF कार्ड, माइक इसमें दिया गया हुआ है, और यहाँ पर कुछ और कॉन्फ़िगरेशन जो वही चीज़ें यहाँ पर दोहराई गई हैं। तो चलिए इसको फटाफट से करते हैं अनबॉक्स, और इसका साउंड टेस्ट कैसा है मैं आप लोगों को दिखाता हूँ। तो फिर इस पॉलिथीन को निकालें सबसे पहले यार, जो सामने आ जाती है। ओके, पैकिंग वगैरह तो अच्छी की गई है, बस प्रोडक्ट भी उसी तरह अच्छा ही निकले तो दिल खुश हो जाता है। अगर प्रोडक्ट में कोई कमी निकल जाए दोस्तों तो फिर वो बहुत ही बुरा लगता है। फिलहाल आप लोगों तक मैं इसीलिए इस चीज़ों को मैं परचेज़ किया मैंने, ताकि आप लोगों तक इसकी सारी डिटेल रिव्यू लेके आऊँ। और यहाँ पर ये है अनबॉक्सिंग की वीडियो, अनबॉक्सिंग के साथ साथ है ये रिव्यू। तो फटाफट से दोस्तों यही रिक्वेस्ट है आप लोगों से, अगर आप लोगों ने अभी भी चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा, और बेल आइकन जरूर प्रेस कीजिएगा ताकि मेरी वीडियोस के अपडेट्स आप लोगों तक ऐसे ही फटाफट से आते रहें। ओके दोस्तों, ये हो रहा है अनबॉक्स, और सामने स्पीकर, ये है यूज़र मैनुअल। यहाँ देख सकते हैं इसका यूज़र मैनुअल। इसको करते हैं साइड में। स्पीकर काफ़ी छोटा सा स्पीकर है, तो इसको भी फटाफट से निकालते हैं पॉलिथीन से बाहर। और ये देख सकते हैं दोस्तों स्पीकर, इसका पीछे की तरफ रबड़ की ग्रिपिंग दी गई है, यानी रबड़ फिनिशिंग है, और आगे की तरफ है एक जाली। ये जाली थोड़ा आप लोगों को यहाँ पर ऐसा क्यों लग रहा है मुझे कि थोड़ी सेफ्टी बरतनी पड़ेगी। ये फिलिप्स के जो स्पीकर हैं इनमें थोड़ी सेफ्टी बरतनी पड़ेगी, इसकी जाली कुछ इस तरह की है। तो यहाँ पर मैं आप लोगों को दोस्तों यहाँ पर सारी चीज़ें बताता हूँ। फिलहाल इसको करते हैं साइड, और यहाँ देखते हैं इस फॉर्म के अंदर और क्या है। इस फॉर्म में हमें सिर्फ एक चार्जिंग डाटा केबल देखने को मिल रही है दोस्तों, और कुछ नहीं है, यानी कि ऑक्स केबल इसमें भी नहीं देखने को मिली है। तो इस बॉक्स को रखते हैं साइड में, और अब फटाफट से दोस्तों इसके स्पीकर यानी साउंड टेस्ट आप लोगों को करके मैं दिखा देता हूँ कि कैसा है इसका साउंड टेस्ट। और यहाँ पे आप लोगों को दिखा दूँ, नॉर्मल टाइप की ये डाटा केबल है, C टाइप की नहीं है। चलिए इसको सबको साइड करते हैं, मेन आते हैं स्पीकर पर। यहाँ पर अब सारी कुछ चीज़ें देख लेते हैं। यहाँ मुझे लग रहा है ये है माइक, और ये है प्लस का साइन यानी वॉल्यूम इंक्रीज का। यहाँ LED इंडिकेटर लग रहा है, और यहाँ माइनस है, और यहाँ पर मीडियम्स चेंज करने का है, पावर बटन है, और यहाँ इसको एक और है कॉलिंग के लिए भी दोस्तों देख सकते हैं ये दिया हुआ है बटन, यानी एज ए कॉलिंग भी यूज़ कर सकते हैं। और यहाँ पर मेरा ऑक्स केबल का सपोर्ट दिया गया है, ऑक्स केबल कनेक्ट करा सकता हूँ। यहाँ है मेरा माइक, इस साइड में है, चार्जिंग के लिए केबल यहाँ दी गई है, और यहाँ पर मैं अपना मेमोरी कार्ड लगा सकता हूँ। ये फीचर अच्छा दे दिया इन लोगों ने यहाँ पर मेमोरी कार्ड लगाने का। तो अब मैं करता हूँ इसको फटाफट से पावर ऑन। यहाँ पर कॉल एक्सेप्ट यानी कॉल उठा सकते हैं, और यहाँ पर कॉल डिस्कनेक्ट करने का ऑप्शन। तो मैं इसको कॉल एक्सेप्ट करने का ऑप्शन। अब मैं इसको फटाफट से करता हूँ पावर ऑन। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं ये है इसके पावर का बटन ऑन करने के लिए है। इसको थोड़ा सा क्लियर कर देता हूँ, मैं इसको करता हूँ लॉन्ग प्रेस। तो जैसे कि बताया था मैंने दोस्तों, इंडिकेटर ये रहा, यहाँ पर इंडिकेटर हो गया ऑन। अब इसको यहाँ रखते हैं, और फटाफट से मैं अपने मोबाइल के साथ इसको मोबाइल के ब्लूटूथ के साथ कनेक्ट करा के यहाँ पे म्यूजिक करता हूँ प्ले। चलिए देखते हैं पेयर न्यू कनेक्शंस में कौन सा आ रहा है, किस नाम से आ रहा है, सब कुछ यहाँ पर आप लोगों को देखने को मिल जाएगा। तो देख सकते हैं ये है फिलिप्स BT40BK, ये स्पीकर है। यहाँ पर इसको करते हैं फटाफट पेयर। ओके, ये हो गया पेयर, और एक्टिव बैटरी 100% है, बैटरी शो कर रहा है यानी कि यहाँ पर। अब मैं फटाफट से म्यूजिक जैसे ऑलरेडी तैयार रखे मैं कर देता हूँ प्ले, और पर उससे पहले मैं हल्के म्यूजिक से स्टार्ट करता हूँ।
just turn around and leave. My knees are drenching in the blood I feel just to get in. When I look around me, everything I had went up in flames. My lonely way. तो दोस्तों यहाँ पर इसकी साउंड आउटपुट तो काफी हद तक कमाल की देखने को मिली है, पर यहाँ पर मैं इसकी चेक करूंगा बैटरी कितनी देर चलती है, सारा कुछ, और चार्जिंग में कितनी देर लगाता है ये फुल 0 to 100% होने में और 100 to 0% ड्रेनिंग का सारा कुछ टेस्ट करके आप लोगों को दोस्तों इसकी रिव्यू एक फुल वीडियो लाऊंगा। तो दोस्तों आप लोगों से वही रिक्वेस्ट है, अगर आप लोगों ने अभी भी चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा, बेल आइकन जरूर प्रेस कीजिएगा। और यहाँ पर होंगे 7 स्पीकर के कंपैरिजन 1 by 1। दोस्तों आज के लिए इतना ही है, कोई क्वेरी है प्लीज कमेंट बॉक्स में जरूर टाइप कीजिएगा। आज के लिए इतना ही है, हैव ए नाइस डे।